हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल कान्हा कंपटीशन ट्रिक्स क्लासेस में। दोस्तों, आपके लिए खुशखबरी है कि इंडियाज़ नंबर 1 ऐप सोनी टाइपिंग टेस्ट ने हाई कोर्ट एग्ज़ाम में जो एफिशिएंसी टेस्ट होगा उसका लेटेस्ट वर्जन 7.2.2 लॉन्च किया है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये बता सकूं कि कैसे समय बचाकर कम से कम समय में एफिशिएंसी टेस्ट में 50 में से 50 नंबर ला सकते हैं। तो आप कहीं मत जाइए, शुरू करते हैं लेटेस्ट वर्जन 7.2.2। ये हमने ओपन किया सोनी टाइपिंग टेस्ट। अब हम सोनी टाइपिंग टेस्ट के एफिशिएंसी टेस्ट में 5 मिनट का, वैसे 10 मिनट मिलते हैं लेकिन हम केवल 5 मिनट का लगाकर कम से कम समय में इसको सोल्व करने की कोशिश करेंगे। पहले इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि सारा काम आसानी से और जल्दी हो सके। फर्स्ट क्वेश्चन, मेक द फोर्थ पैराग्राफ ऑफ दिस डॉक्यूमेंट इटैलिक। ऑल द टेक्स्ट ऑफ द पैराग्राफ मस्ट हैव ऑल द टेक्स्ट इटैलिक। यदि किसी वर्ड को सिलेक्ट करना है तो उस वर्ड पर 2 क्लिक करो, और यदि पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है तो पैराग्राफ पे ले जाके कर्सर 3 क्लिक करो, जिससे पैराग्राफ सिलेक्ट हो जाएगा। अब ये रहा इटैलिक ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक किया, ये इटैलिक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, मेक 6th रोज टेक्स्ट बोल्ड इन द गिवन टेबल, अप्लाई दिस इफेक्ट टू ऑल द कॉलम एसोसिएटेड विद दिस रो। ये रही टेबल, इस टेबल में 6th रो ये रही, इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के लिए लाइन के आगे कर्सर लेके आ जाओ, फिर क्लिक कर दो। डबल क्लिक करते ही पूरी लाइन सेलेक्ट हो गई। अब इसको बोल्ड करने का बोला है, ये कर दिया बोल्ड। एक बार बोल्ड करना है, एक बार क्लिक करने से पूरा बोल्ड नहीं होगा क्योंकि इसमें अदर से एक बोल्ड है, बाकी जो भी लिखा है कंटेंट वो बोल्ड नहीं है। तो अब बोल्ड ऑप्शन पर 2 बार क्लिक करने से पूरी लाइन बोल्ड हो जाएगी। ये हो गया सेकंड क्वेश्चन। अब हम चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर। सेट दिस डॉक्यूमेंट्स पेज मार्जिन टू मॉडरेट। पेज का मार्जिन सेट करना है। पेज से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आए तो वो पेज लेआउट में होगा। यहाँ मार्जिन ऑप्शन में गए, पहले पेज लेआउट पे क्लिक किया, अब मार्जिन ऑप्शन में ये रहा मॉडरेट, ये मॉडरेट पे क्लिक हो गया थर्ड क्वेश्चन। अब फोर्थ क्वेश्चन, मेक द सेकंड पैराग्राफ ऑफ दिस डॉक्यूमेंट अंडरलाइन। ऑल द टेक्स्ट ऑफ द पैराग्राफ मस्ट हैव ऑल द टेक्स्ट अंडरलाइन। अब इसमें पैराग्राफ लिया, सिलेक्ट किया, उस पर 3 क्लिक किए, 3 क्लिक करते ही पैराग्राफ सेलेक्ट। अब अंडरलाइन वाला ये रहा बटन, इस पर क्लिक किया, ये हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्लाई लाइन स्पेसिंग टू 1.5 ऑन फर्स्ट पैराग्राफ। पहले फर्स्ट पैराग्राफ पे ट्रिपल क्लिक करके उसको सिलेक्ट किया, फिर लाइन स्पेसिंग ऑप्शन ये रहा, यहाँ पे ये लिखा 1.5। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेट फॉन्ट साइज ऑफ 5th पैराग्राफ टू 23। पहले 5th पैराग्राफ को ढूंढा, फिर सेलेक्ट किया, ट्रिपल क्लिक, ऊपर ऑप्शन है फॉन्ट साइज का, उस पर क्लिक किया, नम लॉक ऑन करके 23 टाइप किया और एंटर, ये हो गया 23। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेट द फॉन्ट साइज टू 20 टू गिवन टेबल्स एंटायर कंटेंट। टेबल में जो भी कंटेंट है उसका साइज 20 करना है, सारे टेक्स्ट का। पहले टेबल को सिलेक्ट किया, साइड में लाके पूरा कर्सर यूँ नीचे क्लिक करेंगे तो सारा एक साथ सेलेक्ट हो जाएगा। फिर वही सेम ऊपर गए, फॉन्ट साइज में 20 लिखा, एंटर बटन दबाया, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेक सेकेंड रोज टेक्स्ट स्ट्राइक थ्रू इन द गिवन टेबल, अप्लाई दिस इफेक्ट टू ऑल कॉलम्स ऑफ द टेबल एसोसिएटेड विद दिस रो। कॉलम जो टेबल दे रखी है उसके सेकेंड रो जो टेबल दे रखी है उसकी सेकेंड रो को स्ट्राइक थ्रू करना है। तो पहले लाइन के आगे कर्सर लेके गए, वहाँ पे डबल क्लिक किया, अब ये स्ट्राइक थ्रू ऑप्शन ABC से जो कट कर रखा है वो स्ट्राइक थ्रू है, जिससे बीच में लाइन आ जाती है वर्ड के, तो ये स्ट्राइक थ्रू ऑप्शन पे क्लिक किया। अप्लाई स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट टू द थर्ड पैराग्राफ इन द डॉक्यूमेंट, ऑल द टेक्स्ट ऑफ द पैराग्राफ मस्ट हैव ऑल द टेक्स्ट स्ट्राइक थ्रू। थर्ड पैराग्राफ लेना है और उसको स्ट्राइक थ्रू करना है। सेम अभी जैसा किया था हमने वैसे ही है, स्ट्राइक थ्रू वाला ऑप्शन, पैराग्राफ ट्रिपल क्लिक और पैराग्राफ सिलेक्ट, ये रहा स्ट्राइक थ्रू ऑप्शन, क्लिक, ये हो गया स्ट्राइक थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जहाँ कहीं भी डॉक्यूमेंट में एक्सेल वर्ड दे रखा है उसको अंडरलाइन करना है। तो पहले गए एडिटिंग ऑप्शन में, यहाँ फाइंड और रिप्लेस ये ऑप्शन आ रखे हैं, इसमें रिप्लेस वाले पे क्लिक किया। अब फाइंड वाट में भी एक्सेल नाम टाइप और नीचे रिप्लेस विद में भी एक्सेल नाम टाइप किया, जैसा सेम हमें क्वेश्चन में दे रखा है वैसा सेम ही टाइप करना है। फिर मोर पे क्लिक, फिर यहाँ पे फॉर्मेट, उसमें फ़ॉन्ट सेलेक्ट किया, ये डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ, इसमें यहाँ पे अंडरलाइन को कलर का बोले तो पास में ऑप्शन अंडरलाइन कलर, वरना नॉर्मल जो अंडरलाइन होती है वो अंडरलाइन। ओके, रिप्लेस ऑल, जैसे ही हम रिप्लेस ऑल पे क्लिक करेंगे सारे के सारे डॉक्यूमेंट में जितने वर्ड हैं वो अपने आप रिप्लेस हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चेंज द सेकंड पैराग्राफ्स लेटर केस फॉर्मेट इनटू अपर केस। अपर केस यानी कि जो भी हमें दे रखे हैं टेक्स्ट
वो सेकंड पैराग्राफ में उन सारों को बड़ा लिखना है, यानी कि सारे कैपिटल लेटर में होने चाहिए। तो फॉन्ट का ये जो डायलॉग बॉक्स दे रखा है उस बटन पे क्लिक करते ही पूरा डायलॉग बॉक्स ओपन, उसमें ऑल कैप्स बटन पे क्लिक और ओके पे क्लिक, ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेट द बैकग्राउंड कलर ऑफ फोर्थ पैराग्राफ ग्रीन। बैकग्राउंड कलर 3 कलर है, हाईलाइट कलर, टेक्स्ट कलर, बैकग्राउंड कलर। तो आपको नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा बैकग्राउंड है और कौन सा हाईलाइट। तो चलते हैं हम बैकग्राउंड कलर में। यहाँ पे ये रहा ग्रीन, यहाँ पे अगर थोड़ी देर कर्सर रखते हैं तो वो बता देता है कि ये ग्रीन है, नाम नीचे लिखा जाता है कि ग्रीन है, तो उस पर क्लिक किया और ये ग्रीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइप चर्चिल इन द हेडर ऑफ द डॉक्यूमेंट, मेक इट बोल्ड, अंडरलाइन एंड सेट फॉन्ट साइज, चॉइस पॉइंट एंड अलाइन सेंटर। गए इंसर्ट ऑप्शन में, वहाँ से हेडर को सेलेक्ट किया। अब टाइप करना है चर्चिल। टाइप करने के बाद इसको पहले बोल्ड कर लो, होम में वापस आना है, फिर बोल्ड किया, फिर क्या बोल रहे हैं अंडरलाइन का बोल रहा है अंडरलाइन किया, फॉन्ट साइज चॉइस बोल रहा है तो चॉइस फॉन्ट साइज सेट की, और अलाइन सेंटर बोल रहा है तो ये रहा अलाइनमेंट। इसमें लेफ्ट राइट जस्टिफाई और सेंटर है तो सेंटर पे क्लिक कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेंज द फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड पैराग्राफ इनटू अ बुलेटेड लिस्ट। पहले फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड पैराग्राफ को कर्सर की सहायता से होल्ड करके ड्रैग करके सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ये रहा बुलेट लिस्ट का ऑप्शन, इस पर क्लिक किया जिससे सारा बुलेटेड लिस्ट में हो जाएगा। आपको जूम करके दिखा देता हूँ बुलेटेड लिस्ट वाला ऑप्शन, ये रहा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइप चर्चिल ए शॉर्ट बायोग्राफी इन द फूटर। फूटर में ये वर्ड टाइप करना है। पहले हमने हेडर किया। आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि हेडर, फूटर, पेज नंबर, जो भी हमें कुछ चीज़ें इंसर्ट करनी होती है वो इंसर्ट ऑप्शन में मिलती है। अब इंसर्ट में गए, फूटर पे क्लिक किया, सेम वर्ड टाइप किया, और ये एंटर हो गया सारा। 15 क्वेश्चन दे रखे थे, सारे के सारे हो गए। देखिए हमने 5 मिनट का टाइमर लगाया था, 10 मिनट मिलते हैं, 5 का लगाया, उसमें भी अभी तक 32 सेकंड बाकी है। चलिए सबमिट करते हैं अब आगे। ये देखिए मार्क्स 50/50 मैक्सिमम मार्क्स दे रखे हैं और मार्क्स ऑब्टेन दे रखा है कि कितने मैक्सिमम मार्क्स हैं और कितने हमने ऑब्टेन किए। तो हमने 50 में से 50 नंबर हासिल कर लिए। इस तरीके से आप एफिशिएंसी में 50 में से 50 कम समय में ला सकते हैं। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें।